आओ जी इमरान साहब। इमरान खान नहीं हो, इमरान डॉक्टर ही हो, डॉक्टर इमरान ना है जोड़े दा। पागल डॉक्टर साहब तो पहले तू अपना नाम चेंज कर, इमरान ना थोड़ा किस रखे और ना चेंज करके शहबाज शरीफ रख। सुनना मुझे अच्छा लगसी ना माड़ा हार्ट फेल होया सा ना तू। और कोई भी बंदा फोन करा या माड़ा पूछा उन्होंने कोई गल है कि नवाज शरीफ क्या कौमा में होट से ना सही है जब तक इमरान खान गिरफ्तार नहीं हुए जगाली ना मुझको ठीक। आयो नवाज शरीफ की होसी हो थोड़ा। हेलो कौन बोल रही हो? इमरान खान साहब उम्मीद है गया। नवाज शरीफ साहब की हालत, नवाज शरीफ साहब की हालत है एकदम फर्स्ट क्लास कोमा में मुझ मंदी हालत है। 4 बंदे सुबह माता में खड़ते मोड़ के 4 बंदे आते मुझ मंदी हालत है। ये क्या आती हो जी तो संग दे छोड़ी। अच्छा नवाज शरीफ साहब को दसा ठीक है फोन रखो। इमरान खान गिरफ्तारी दी छोड़ी, इमरान खान गिरफ्तार हो गया। अच्छा हुण को जल्दी पाकिस्तान जल्दी नवाज शरीफ ना में शेर है शेर उसको तो लुटार के समय